कैसे हैं आप लोग? तो आओ क्या अपने कान में ईयरफोन्स डाल लो। क्या डाल भी लिए? बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा है। खराब शुरू करते हैं बिना किसी पर। मैं एक गुंडा, कातिल, जेल से भागा हुआ मुजरिम। शराफत की किताब में मुझे खलनायक कहते हैं। अरे ओ मुन्ना, तू उनके 4 डंडों से डर गया रे? ये देख कितना मारा है मुझे। अरे इनका काम है मारना और हमारा काम है मार खाना। पहले आदमी हो जो कबूल करते हो कि बुरे हो, विलन हो, खलनायक हो। 100% साहब, अपना अपना धंधा है सरकार। शौक गया बचपन से। मेरा बाप बदमाश था, मैं भी बदमाश ही हूँ। संजीदा दी हूँ ही मैं। किंग ऑफ मिर्जापुर। फालतू में गोलियां चलाते रहोगे ना तो दुश्मन बढ़ेंगे और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। लेकिन आज अगर किसी ने भी कुछ भी पूछा ना तो खाल उधड़वा के ना ढोलक बना देंगे और बजाएंगे बहुत जोर से। क्या बोले मट साहब? कल से मारपीट बंद। मतलब आज तो मार सकते हैं ना।
करोगे ना तो दुश्मन बढ़ेंगे और तुम्हें पता भी नहीं चलेगा। पूरी फील्डिंग करके रखी होगी उन लोगों ने अपन के लिए। विठल दादा के खून का बदला नहीं लेंगे? लेंगे, बदला जरूर लेंगे डेढ़ फुटिया, लेकिन हर चीज का एक टाइम होता है। ए बाबा, ये देखना।